ऑफिशियल बुल्ला के अंदाज में। ये है भाई साहब फ्रिज, छोटा वाला फ्रिज, ओनली 120 रुपए का। और आपकी वीडियो देख के आएगा उसके लिए खाली 100 रुपए का। 100 रुपए का। यस। खोल के दिखाओ, फ्रिज खोल के दिखाना, और कुछ नहीं। देखो ये ठंडा वंडा करता है, बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में एकदम। इसमें एक आता है वो गर्म भी करता है, पीछे से दिखाना। इसमें हॉट वाला भी है क्या? हाँ, कोल्ड और हॉट गाइस दोनों है, कोल्ड और हॉट का। ये 12 वोल्टेज के उससे भी चल जाएगा, एडेप्टर से, और डायरेक्ट बिजली से भी चलेगा। तो कंडीशन भी इसकी ठीक है।